जी अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। ये यूके की गुड मॉर्निंग। बर्मिंघम कल मैं वापस आ गया था। ये देखें, बर्फ़ रात को पड़ी है। ठंड भी काफ़ी ज़्यादा है, ठंडी हवा चल रही है। मैंने सोचा ज़रा सुबह सुबह आपको गुड मॉर्निंग कर दूं। ये देखें बर्फ़, मौसम भी काफ़ी ज़्यादा ठंडा हो गया है। अभी तकरीबन 8:30 बजे स्कूल बच्चों को छोड़ना है, लेकिन बर्फ़ देख लिया, अभी अंधेरा भी पड़ा हुआ है। मौसम की सूरत हाल काफ़ी ख़राब है। ये रोड की सूरत हाल देख लें, स्लिपरी पूरा बना हुआ है।